चैप्टर 3 बुलबुल के बच्चे। बुलबुल का एक जोड़ा था। उसने एक बगीचे में अपना घोंसला बनाया। बगीचा बड़ा सुंदर था। उसमें आम, अमरूद, नीम, जामुन तथा संतरे के बहुत सारे पेड़ थे। आम के पेड़ पर बुलबुल का घोंसला था। घोंसले में बुलबुल के अंडे थे। आम का पेड़ बुलबुलों और उनके अंडों को अपने ऊपर देख बड़ा खुश होता। वह सोचा करता कि एक दिन अंडों से बच्चे निकलेंगे। छोटे छोटे बच्चे जब ची ची करेंगे तो कितना आनंद आएगा। वह बुलबुलों की मीठी बोली सुनकर प्रसन्न होता था। कुछ दिनों बाद अंडों से छोटे छोटे 3 बच्चे बाहर निकले। बुलबुलों बुलबुल का जोड़ा उन्हें देखकर बड़ा प्रसन्न हुआ। प्रसन्न मतलब होता है खुश। आम के पेड़ ने भी बच्चों के बोलने की आवाज सुनी। उसे भी बड़ी खुशी हुई। आज तो सभी बहुत प्रसन्न थे। पेड़ों के पत्ते भी मुस्कुरा रहे थे। खुशी के मारे चिड़िया डाली डाली चहकती फिर रही थी। धीरे धीरे बच्चे बड़े होने लगे। बुलबुल का जोड़ा खेतों में दाना चुगने चला जाता। आम का पेड़ बच्चों की देखभाल करता। वह उनकी मीठी आवाज सुनकर खुश होता था। जब बुलबुल का जोड़ा बच्चों को चुंगा देने आता, चुंगा मतलब होता है उनके मुंह पर खाना देने के लिए आते हैं, तो बच्चे ची ची का शोर मचाकर पेज टर्न अपनी चोंच खोल देते। बुलबुल उनके मुंह में चुंगा डाल देती। चुंगा पाकर बच्चे शांत हो जाते। अब तीनों बच्चे थोड़ा बहुत चलने योग्य हो गए थे। वे घोंसले से बाहर आकर पेड़ की शाखा पर चलते और घोंसलों में लौट जाते। एक दिन समय एक दिन सैया के समय एक बच्चे ने पंख फड़फड़ाए और उड़ चला। शेष दोनों बच्चे भी उसे देखकर यूं ही पंख फड़फड़ाकर उड़ गए। तभी बुलबुल का जोड़ा चुंगा लेकर उड़ता हुआ आया। घोंसले में बच्चे ना पाकर वे ची ची करके रोने लगे। सभी पेड़ पौधे, पत्ते तथा अन्य पंछी भी उदास बैठे थे। इतने में जोर सी आंधी आई। रात का समय होता जा रहा था। अंधेरा बढ़ने लगा। प्रातःकाल का सूर्य अपनी लालिमा लिए उदित हुआ। अचानक निकट के पेड़ से ची ची की आवाज सुनाई दी। सभी प्रसन्न हो उठे। तीनों बच्चे बैठे अपने माता पिता को पुकार रहे थे। बुलबुल का जोड़ा तुरंत उनके पास गया और उन्हें गले से लिपटाकर खूब रोया। माँ, हम आंधी में रास्ता भटक गए। अब हम तुम्हें छोड़कर नहीं जाएंगे। तीनों बच्चे बोल उठे। सभी पेड़ पौधे, फूल, पंछी मुस्कुरा उठे और खुशी से झूमने लगे। उसके बाद देखिए शब्दार्थ। चहकती, खुशी में गाती। शांत, चुप। योग्य, लायक। शाखा, डाल। शेष, बाकी। पुकारना, बुलाना। भटकना, रास्ता भूल जाना।